देखो इस वीडियो को इसके 5 तरीके का हथियार है। देखते हैं कौन सा हथियार इस तरबूज को काटता है। देखो जो दूसरा हथियार का टेस्ट हो गया। अब इस लोहे की बारी है और वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो किस तरह से सब्सक्राइब करते हो, सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को शेयर कर देना।